It's the thought of PM when your heart's just like a drum. But not a normal cake. We're going to make it on a chula stove. मैं बनाने वाला हूँ इसको और यार let's do it. रेसिपी वगैरह सब एक सेकेंड ये रेसिपी हम लोग ढूंढ लेंगे हम बाद में आने। तो गाइस अभी हम केक बनाना शुरू कर रहे हैं। तो फर्स्ट आपको डालना है ऑयल जो है 1/4 कप। तो हम ऐड कर देते हैं ऑयल। अगर आप बटर लेना तो उसको भी 1/4 कप ही लीजिएगा। 1/4 कप मीन्स 30 ग्राम्स। और अगर आप बटर ले लें तो उसको स्टोव पे रख के ना मेल्ट कीजिएगा। ये तो ऑयल तो ऑलरेडी मेल्टेड होता है तो इससे आपको कोई करने की ज़रूरत नहीं है वो करने के लिए स्टोव पे चूल्हे। तो अभी नेक्स्ट स्टेप, ऑयल डालने के बाद आपने इसके अंदर डालना है 1/4 कप मैदा। डल गया सारा। तो नेक्स्ट स्टेप, अब ऑयल और मैदा डालने के बाद हम इसके अंदर डालना है कोको पाउडर। ये हमें डालना है 2 टेबलस्पून। ये 1 टेबलस्पून डाला और ये 2 टेबलस्पून डाला। डन। नेक्स्ट स्टेप प्लीज़। तो अब हमें डालना है बेकिंग सोडा जो हमें डालना है 1/4 टीस्पून। डाल दिया। ये सारे ड्राइड इंग्रेडिएंट्स हैं, बस ऑयली था जो हमने वो डाला था, क्या नाम है, वेट इंग्रेडिएंट। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे प्लीज। गाइस हमें अब डालना है सबसे मेन इम्पॉर्टेंट थिंग, शुगर। हमें डालनी है 1/3 कप और 1 टेबलस्पून और डालना है। ओके या नेक्स्ट स्टेप प्लीज़। गाइस अब हम इसके अंदर डालने जा रहे हैं एग। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कैसे डालूँ। एक हाथ से रिकॉर्डिंग हो रही है मेरे और एक हाथ से मैं अभी डालती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। अंडा हमने डाल लिया। अब हम डालेंगे, एक अंडा डालना और अब हम डालेंगे मिल्क, वो भी 1/4 कप। डल गया सारा। अब ये हमारा लास्ट स्टेप था। अब हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे, अभी मैं बताती हूँ। गाइस अब ऑफ कोर्स हमें इसको मिक्स करना है। तो यार लेट्स डू इट। ऐसे ना ये सब कुछ करना ना बहुत मुश्किल होता है। एक हाथ से ना रिकॉर्डिंग करो, फिर एक हाथ से काम करो, तो इसलिए ना मैं पहले मिक्स कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ मिक्स करने के बाद। या गाइस अभी हमने पूरे अच्छे से इसको मिक्स कर लिया और ना मैंने इसका राउंड शेप में हर जगह फैला दिया। अब हम जो स्टोव है उसको ऑन करेंगे। तो यहाँ मैं अभी करती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। या ओके। हमारा ब्रिलियंट सा ऑसम सा चॉकलेट केक रेडी है ऑन फ्राइंग पैन। अब हम इसको अपने स्लैब पे रख देते हैं। रख दिया। हाँ अब हम इसका ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे, फिर मैं आपसे मिलती हूँ ठंडा होने की। It's the thought of PM when your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to guard it. When it all seems